तो आप सभी देख सकते हैं इस वीडियो में कि पवनदीप राजन और अरुणिता कांजीलाल का लाइव कॉन्सर्ट होने वाला है, जो कि दोस्तों नेपाल में है। तो फैंस आप सभी ये वीडियो देखकर कैसा लगा है प्लीज़ अपना राय कमेंट बॉक्स में बताना भूलिएगा। मिलते हैं कुछ न्यूज़ और वीडियो रोमांटिक लेके, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। फॉर मोर अपडेट सब्सक्राइब नाउ। धन्यवाद।